لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا إله إلا الله محمد رسول अब वीडियो स्टार्ट करें। हाँ जी, बाल बना लेने दो। शुरू करें। करो। क्या शुरू करूं? सलाम करें। अस्सलाम वालेकुम। नहीं जैसे आयत करती है। वैसे नहीं होता सलाम मेरे से। नहीं करें करें। ये भी चलाएंगे। ये नहीं होता मेरे चलाओ, से। आप चलाओ। ऐसे गौर से सुने। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Once again at you and welcome to another vlog। अब आगे आप कंटिन्यू कर दें। तो ये क्या है आज इतनी ज़्यादा तैयारी शरी? ये है आज कुछ दोस्तों के लिए फिश और अच्छा। टिक्का बोटी का बारबेक्यू। अच्छा आप चलें। भी खाएंगे? ऑब्वियसली चलो एक आध पीस आपको भी दे देंगे एक खाने आध के लिए। पीस नहीं। आज तो मज़ा आएगा ना। बॉन फायर होएगा और उसके साथ फिर टिक्का बोटी चलेगी और यहीं पे हम गाजर का हलवा बनाएंगे कोयले पे। उसकी वीडियो भी आपको मिलेगी, वो आप बनाना। कोयले पे गाजर का हलवा विद इन द शॉर्टेस्ट टाइम। आप अपनी और Shortest कोयले का time भी तो चार बताएं कोल ना। के उसमें से खुशबू आएगी गुड़ के साथ। अच्छा टीम का तारुफ करवा ये दें। बॉन फायर तैयार करने वाले ये यासीन साहब, बजंजवी साहब, ये अब्दुल्ला, ये है, इन्होंने ये सारा इंतज़ाम किया है। और एक और हीरो आने वाला है जो इसको गर्म करेगा। अच्छा और फिर दोस्तों वाली टीम। वो तो बाद में आएगी। अच्छा हाँ, चलें फिर। यासीन हलवा भी गाजर का बना लेता है और देगे भी बना लेता है। इसको सिखाई हुई है मैंने सब। वाह हाँ, चलें फिर। और कितने बजे तक ये सब कुछ शुरू होना है? ये ईशा की नमाज के बाद। अभी थोड़ा टाइम ही रह गया। हाँ, थोड़े ही रह गए। जो है ना, इसको आग लगा देंगे आधे घंटे में। फिर उसके बाद सारा मामला शुरू हो जाएगा। चलें। इधर ही बनेगी आज रोटी भी, इधर ही बनेगी, चपाती बनाएंगे। ये वो सब बारीक कौन वाली बनाएगा? रोटी। वो शेफ। अच्छा गरम गरम रोटी होगी, गरम गरम पराठा होगा, ताज़ा हलवा यहीं बनेगा, सारा कुछ यहीं पे तैयार होगा। वाह ये तो आपने पूरा ढाबा बना दिया। हाँ, ढाबा ढाबा। नहीं फिर तैयारी से तो लग रहा है कोई बड़ा इवेंट ही होने वाला है। बंदे थोड़े हैं, इवेंट बड़ा है। ये भी मेरे मेहमान है ना, ये वाले। अच्छा ये 3-4 दोस्त आएंगे, 3-4 ये मेहमान है अच्छा। और 5-6 जितनी आप अकेली मेहमान हो। मैं नहीं 8-10 टिक्के तो खा, बोटियाँ तो खा जाती हो। वो तो फिर और मज़े की बात देखो, आज हम जो लेमन यूज़ करेंगे ना उसके अंदर, टिक्का बोटी के अंदर, वो अपना है। आओ तो मैं दिखाऊं। वहाँ पे मैंने भी तो एक लगाया था। वो बोतल है फ्रेश लेमन का, अपना ही मज़ा है। ये देखो, ये इतने सारे लगे हुए, उस पे भी लगे हुए हैं और यहाँ भी। ये देखो, मतलब सब कुछ टेस्टी भी होगा, ये अपना लेमन। ऑर्गेनिक भी। और फिर यहाँ से और भी तोड़ेंगे। ये देखो, ये देखो टूटता हुआ तो देखो ना। ये ऐसे इसकी खुशबू जो है ना, फ्रेश लेमन की अपनी है। इधर भी हैं लगे हुए। उधर वाला एक तो मैंने लगाया था, जो बड़े वाले। ये देखें, यहाँ पे तो बहुत सारे हैं बाबा। देखो ये तो फुल भरा हुआ है। ये फुल है, ये देखो ना, दिखाओ ये देखो। इनमें से तो कुछ येलो वाले भी ये हैं। देखो, वो ज्यादा बड़े होके सही हो जाते ना। ये देखो, हम यहीं से तोड़ेंगे और ये फ्रेश लेमन का अपना मजा है। और यहाँ भी लगाओ, इसका कलर देखो तुम। वाह ये देखो, ये तो बिल्कुल ही येलो है। हाँ, तोड़े इसको। तोड़े ये ला, ये सबसे ज्यादा येलो है जो यहाँ इसकी खुशबू देखो आप, तोड़ते खुशबू कितनी आ रही है। आई। चलें फिर, आज आप भी इंजॉय कीजिएगा, हम भी टिक्का बोटी एंजॉय करेंगे। हाँ, आपको थोड़ी बहुत मिल जाएगी।
थोड़ी बहुत। 3 दफ़ा मसाला लगाया है, मसाला लगा के रखते हैं, आप लोग उधर पैन में बना के खा जाते हो। देखो फिर आप रखते हैं ना। हाँ नहीं नहीं, और एयर फ्रायर नई मुसीबत आ गई है, कुछ करना भी नहीं पड़ता, रखो और फ्राई कर, वो रखो और ऑन कर दो और 15 मिनट्स के बाद जनाब निकाल लो। तो मैं मसाला लगवाता हूँ, बेचारा शेफ लगा के जाता है, दोपहर को आप लोग खा जाते हो, फिर और नया लगाना पड़ता है। चलें चलें कोई बात नहीं। तो ये है बॉनफायर। पुराने फट्टे हैं, नीम की लकड़ी में है। ये क्या है? ये पुराने फट्टे हैं, ये नीचे नीचे पाइप। नीचे जो है ना वो लोहे की है, लोहे की ये चादर। क्यों चादर रखी है है? ताकि घास खराब ना हो। अच्छा घास है यहाँ पे? हाँ नीचे घास है ना, घास सड़ ना जाए। अच्छा फिर रुकती नहीं है ना। आ जाए बाबा। जी बेटा। अब हम जा रहे हैं फ्रूट्स लेने। बहुत गंदी गाड़ी हुई है। इतनी सफेद कपड़े क्यों लगा रहे हो? सच में बहुत गंदी। لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب ये आ गए फ्रूट्स लेने। बाबा ज़्यादातर मेरा ख्याल यहीं से फ्रूट्स लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टैंगरीन्स हैं और यहाँ पे बहुत सारे फ्रूट्स हैं। ये आ चुके हैं फ्रूट्स, ये ऑरेंजेस और ये बनानास और क्या लिया एप्पल। बाबा कोई यूनिक, अच्छा ये ले आए, कहते कोई अलग फ्रूट ले आते, ले आए हैं बाबा। ਆਉਂਦੇ ਉਹਨੇ ਹੀ ਲੋਕ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਉਦਾਂ ਸੌਦਾ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਜਿੱਦਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। क्या चाहिए? शुगर फ्री लड्डू। इसलिए वैसे लास्ट टाइम खाया था, अच्छा लगा था। अभी हम आ चुके हैं रहीमिया खान की मशहूर तरीन दुकान। वैसे रहीमिया खान में मुझे एक ही दुकान दिखती है, लगती है, जहाँ से डेयरी का सामान मिलता है, जो कि आ चुके हैं बाबा। क्या क्या लेके? बाबा तो 2 चीज़ें लेने गए थे, शॉप पर तो भरा नजर आ रहा है। बाबा लड्डू लाए? बेटे नहीं, राशि बहुत। बाबा जी कोई नहीं बेटे, फिर सी मेरे अच्छा मेरे सोने बेटे, प्यारे से बेटे। अच्छा अभी इतना कुछ है, क्या क्या लाए हैं? खोया है, देसी घी है। बस बाबा आप कहाँ पे जा रहे हैं? बाबा वो कैंडीज क्या है? मूंगफली मूंगफली बाबा वो क्या? वो कहीं क्या पता नहीं क्या है। बाबा पूछ लीजिएगा। बाबा कोई वो भी ले ले ਤੇ ਯਾਰ मूंगफली आधा किलो लेके आई, ਜਿਹੜੀ ਅੱਛੀ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜੀ ਦਿੰਦਾ बाबा वो कलरफुल ਹਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੰਗ ਨਾ ਕਰ, ਤੰग ਨਾ कर। यहाँ पे आए हैं मूंगफली लेने और शायद आप लोग को ठीक से नजर ना आ रहा हो क्योंकि ये थोड़ा सा शीशे की वजह ਉੱਥੋं ਗਿਣ ਗਿਣ से। बाबा कलरफुल क्या है बाबा? खड़े हैं। बाबा पूछ लें वो क्या है? पापड़ ले। ये गिन गिन गिन। ये लेटेस्ट सूरत हाल, मुझे तो लगता है मौसम थोड़ा सा ठंडा हो चुका है और यहाँ पे कोयले भी लग चुके हैं। यहाँ पे बॉनफायर करने की भी तकरीबन शुरू हो ही चुके हैं। चेक करते हैं, अब देखते हैं। ओए पे आग क्यों लग रही? ये गीली है। ये कैसे गीली है? यहाँ से नजर भी आ रहा गीली है। हाँ अच्छा ये वो औस है, लगी नहीं। और बाबा बताएं फिर क्या क्या है आज मेन्यू में? ये है जी रेशमी कबाब, टिक्का बोटी, मलाई बोटी, फिश। अब वो देखें शेफ भी आ गए। वालेकुम सलाम। ये है इन सब के कारीगर। आज लगता है ये कोई ना कोई इनाम लेके जाएगा, कुछ 150। क्यों लग रही इस पे?
ये कौन सी बोटी है? मलाई बोटी। और इस सब में स्पेशल क्या है? सब में स्पेशल तो सब भी हैं, जब खाएंगे तो पता चलेगा। वैसे आपको क्या लगता है कि इस पे सबसे मज़ेदार टेस्ट में कौन सी होगी? इंशाल्लाह फिश। फिश। चलें खा के पता चलेगा। आप कितने अरसे से ये सब बना रहे हैं काम वगैरह? बस अल्लाह के हुक्म से तो कोई कह 4 रहा साल था हो और गए। भी चलें फिर अब देखते हैं फिश कितनी मज़ेदार है। सुने आज आपने रोटी भी बनानी है। अल्लाह के हुक्म से बनाएंगे, बन गई तो खा लेंगे, नहीं तो फिर भी इतनी मेहनत के बाद आग लग गई। आग लगनी शुरू हो चुकी है, धुआं बहुत ज़्यादा। और अभी कुछ ही देर में मेरा ख्याल लॉक तक पहुंच जाएगी आग, जब तक बाबा के फ्रेंड्स आएंगे। भाग जाओ। आयत को भी लेती है ना। भैया आज तो बाबा के फ्रेंड्स के लिए सारी दावत है, आप क्या करने आए हो? मैं वैसे ही आया हूँ। अच्छा वाह क्या हुआ? अभी ये नीचे लगाने आग ताकि लॉक को भी लग जाए। और अभी जी लग रहा है आज का मेन कोर्स फिश। ये वाली भी लगा दूं ना? अंकल के कौन सी? मुताबिक सबसे अच्छी 5 जो थी पीस थे। हाँ हाँ बाबा लगा मेरी मलाई बोटी। दो। मलाई बोटी हाफ वो इधर बन रही है, अच्छा चलो बाद में लगा देना। ये इन दोनों में क्या फर्क है? बाबा को पता। बाबा वो बताएं। बेटे और वैरायटी है, ये और वैरायटी है। ऐसा अभी यहाँ पे ये पूरी टिक्के तैयार बन करना गए। मैं जड़ी ये दो बस। ये दो मेरे लिए और बाबा और भैया के लिए चेक के यार नींबू चेकिंग थोड़े के हैं, लिए नींबू तैयार ते हो पा रही के है। तो चस बनने चेकिंग के लिए हैं बोटियाँ बन गई। इतने ये ग्रीन डाल दो। चिली कनौर दी है ये देख के मेरे हाथ पे ना लग जाए। हैं आगे ओए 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 ओए। ये मलाई बोटी दूसरी नहीं तैयार हुई? हुई है। सब्रुन हाजन सब्रुन मेरे हाथ पे ना लग जाए, मुझे ये डर है। नहीं लगती। पकड़ ले। वैसे एक बात बताऊं बाबा, जितना मर्जी एयर फ्राई यूज़ कर लें, इसकी बात अपनी होती है। इसकी ये कोयलों की। तो केचप ले। अभी आ चुके हैं हमारे पहले मेहमान। मुझे सिर्फ एक ही अंकल का पता है, बाकियों का नहीं पता। अस्सलाम वालेकुम। मैं कहा सवाल खाना बड़ा बड़ा पे ठीक चले गए। फातिमा मुझे कह रही थी मुझे भी ले चलो बाबा साथ। तो ले आते। मुझे पता नहीं था ना, मैंने कहा आज जरा ठंड है फिर किस दिन लेके जाऊंगा। कितने ठंड और ठंड तो है ही वैसे ही। आ जाओ। ये आपके लिए मिठाइयाँ भी आई हैं और मोटी हो जाओगी खा के। आग को तेज कर दो सही। तो अभी मैं तो जा रही हूँ वापस, क्योंकि बाबा के फ्रेंड्स हैं, मेरा क्या काम। और ना कोई अपने बच्चों को लाएं, तो फिर चलें। अब मैं तो चलती हूँ घर, बाबा कुछ खाने पीने के लिए भेज देंगे, फिर घर पे ही खाएंगे। अभी चलते हैं घर और मिलते हैं घर पे। और ये बाबा के फ्रेंड्स देखते हैं क्या लाए हैं। और पहले तो मुझे इन्हें क्या कहते हैं, बर्फ़ी जैसी कोई नाम भूल गया मुझे इसका, क्या कहते हैं, जो भी है ये ब्राउन कलर की बर्फ़ी। और इसमें देखते हैं क्या है। अभी ये ज़रा खाते हैं। फुल ऑफ शुगर, मज़ेदार। अभी जी आ चुका है खुशबूदार हॉट पॉट। तो अभी हम ज़रा लेते हैं। वैसे मेरी तो फेवरेट मलाई बोटी है। मलाई बोटी है।
खा के पता चलेगा। ये टिक्का बोटी है। हमारे पास है 2 तरह की फिश, चिरा फिश और इसका नाम मुझे नहीं पता। इसके बोलती हैं पता नहीं क्यों उल्टी हो जाती है। और ये है टिक्का बोटी और ये है मलाई बोटी। गरम। खाते हैं और बताती हूँ आप लोग को कैसी है। तो ये आ गई थी मलाई बोटी। मलाई बोटी वैसी बहुत मज़ेदार होती है और ये तो बहुत ही मज़ेदार है। तो अब हम अपनी वीडियो को एंड कर लेते हैं। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर, प्रेस द बेल आइकन। सी यू नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।